तो गाइस हम लोग देखिए जा रहे हैं डीजे लेने। अभी हम निकल चुके हैं। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा, बाकी को बाद में दिखाएंगे पहुंचने के बाद। तो जहां हम लोग डीजे लेने आए थे वहां पहुंच चुके हैं। साउंड चेक होने वाला है, देख रहे हैं सेटअप। अभी साउंड चेक करके दिखाएंगे।